लगभग 125 साल पहले जापान के एक युवक ने एक फैक्ट्री में काम करने के दौरान अपने खाली समय में एक नई तरह के इलेक्ट्रिक सॉकेट को तैयार कर अपने मालिक को दिखाया, लेकिन मालिक ने उस सॉकेट को बिल्कुल बेकार कह दिया। लेकिन युवक को अपने उस सॉकेट पर पूरा भरोसा था। उसने नौकरी छोड़ उस सॉकेट को खुद बनाकर बेचने की ठान ली और इसके लिए उसने अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर अपने घर पर ही एक फैक्ट्री लगा ली। वो हर दिन अपने बनाए उस सॉकेट को बाजार में बेचने के लिए जाता, लेकिन हर शाम बिना किसी ऑर्डर के वापस आ जाता। कुछ ही महीनों में नौबत